हाय फ्रेंड, आज की इस नई वीडियो में आपका स्वागत है। गाड़ी आज हमारे पास मारुति सुजुकी वैगनर है, केसरीज इंजन है। गाड़ी में कस्टमर कंप्लेन है कि चेक लाइट आ रहा है और गाड़ी झटके भी मार रही है। तो एक बार मैं गाड़ी स्टार्ट करता हूँ और आपको दिखाता हूँ क्या प्रॉब्लम है उसमें। यहाँ पे इग्निशन ऑन है, ऑफ करके ऑन करता हूँ। CNG का लाइट इसलिए ब्लिंक कर रहा है क्योंकि CNG नहीं है गाड़ी में। तो एक बार मैं गाड़ी स्टार्ट कर लेता हूँ। गाड़ी मैंने स्टार्ट किया है और देख सकते हैं यहाँ पे चेक लाइट आ रही है। एक बार मैं इसको स्कैनिंग कर लेता हूँ और स्कैनिंग में क्या प्रॉब्लम है देखते हैं। यहाँ पे मैंने स्कैनर लगाया हुआ है। गाड़ी को बंद कर देता हूँ, इग्निशन ऑन करता हूँ। वैगनर में करेंगे इंजन कंट्रोल, केसरीज इंजन, रिजिड फॉल्ट कोड। यहाँ पे देख सकते हो ऑटो सेंसर का फॉल्ट कोड है, सेंसर 1 बैंक 1 का P0031 करंट में है जो कि। तो इसका ऑक्सीजन सेंसर का इशू आ रहा है। तो इसका मैं ऑक्सीजन सेंसर में वोल्टेज चेक करूँगा और वोल्टेज बराबर रहेगा तो फिर सेंसर का प्रॉब्लम आता है इसका। ज़्यादातर तो सेंसर ही ख़राब होता है। तो मैं इसका वोल्टेज चेक करूँगा और वोल्टेज बराबर रहेगा तो सेंसर डालेंगे। तो मैं यहाँ पे चाबी को बंद कर देता हूँ। यहाँ पे मैंने इग्निशन को ऑन रखा है और बाहर वोल्टेज चेक करेंगे इसका। यहाँ पे इसका वोल्टेज चेक करेंगे। नीचे देखिए, एक में स्विच करंट आना चाहिए पॉजिटिव। मैंने ग्राउंड में लगाया हुआ है वायर, एक वायर। और यहाँ पे चेक करेंगे ये वाले वायर में। तो यहाँ पे 12 वोल्ट आ रहा है, देख सकते हैं आप लोग। अभी वायर को एक्सचेंज करूँगा मैं। ग्राउंड चेक करेंगे, ग्राउंड आ रहा है क्या, 12 वोल्ट इधर लगाओ। और यहाँ पे चेक करेंगे ग्राउंड आ रहा है क्या। तो यहाँ पे देख सकते हो ग्राउंड भी आ रहा है। और अभी ये दोनों वायर में चेक करेंगे इसमें क्या आ रहा है। तो मैं वायर को पलटी करूँगा और प्लस में ही लगाऊँगा और ECM से कौन सा करंट आ रहा है वो भी चेक करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हो ग्राउंड आ रहा है प्रॉपर, ये वाला है इसमें। और अभी ये वाले में कौन सा करंट आ रहा है, कलर है वाइट कलर है। और इसमें देखेंगे तो 7 वोल्टेज आ रहा है। मतलब हमारा करंट बराबर है। हमारा जो प्रॉब्लम है सेंसर का प्रॉब्लम है, ऑक्सीजन सेंसर का। यहाँ पे हम लोग सेंसर खोल रहे इसका, देख सकते हैं। तो रिप्लेस करेंगे, नया डालेंगे। यहाँ पे मैंने दूसरा सेंसर लाया हुआ है, देख सकते हो आप लोग। ओरिजिनल है, नया मारुति का। ये हमारा जूना है और ये मारुति का ओरिजिनल है। अभी हम लोग उसको फिटिंग कर लेते हैं और देखते हैं हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है क्या। यहाँ पर हम लोग सेंसर फिटिंग करके ले रहे हैं नया। यहाँ पे हम लोगों ने सेंसर फिटिंग कर दिया है नया। और अभी स्कैनिंग करके देखेंगे कि हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है क्या। यहाँ पे इग्निशन ऑन कर लेता हूँ। रीड फॉल्ट कोड करेंगे। अब जो हमारा फॉल्ट कोड था करंट में, वो भी हिस्ट्री में गया है, देख सकते हो आप लोग। ऑटो सेंसर बैंक 1 सेंसर 1 का फॉल्ट था, हिस्ट्री में चला गया। मैं यहाँ पे बैक करके इसको क्लियर कर देता हूँ। यहाँ पे सक्सेसफुल हो गया। वापस रीड फॉल्ट कोड करेंगे, नो ट्रबल कोड है। और गाड़ी को करेंगे स्टार्ट। देख सकते हो हमारा जो चेक लाइट था वो चला गया है। यहाँ पे जो चेक लाइट आ रहा था, ये CNG का लाइट तो CNG नहीं, इसकी वजह से ब्लिंक कर रहा है। और वापस से बैक करके रीड करेंगे तो कोई फॉल्ट नहीं है, देख सकते हो।
गाइस फाइनली गाड़ी हमारी रेडी हो गई है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। थैंक यू, धन्यवाद।